हेलो फ्रेंड्स, सत्ता किचन में आप लोगों का स्वागत है। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे काढ़ा। सर्दी, जुखाम, गले में दर्द, इन चीज़ों में ये आपकी बहुत मदद करेगा। तो देखिए इस रेसिपी को बनाते हैं हम किस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे 1 कप काढ़ा बनाएंगे। 1 कप काढ़ा बनाने के लिए हमने यहाँ 2 लौंग ले रखी है, 4 काली मिर्च ले रखी है, 1 टुकड़ा अदरक का ले रखा है, 1 बड़ी इलायची ले रखी है और चुटकी भर नमक ले रखा है, 2 छोटी इलायची है और 1 दालचीनी का पत्ता है और 2-3 ये सूखी तुलसी के पत्ते ले रखे हैं। हरे हैं तो हरे भी ले सकते हैं, कच्चे पत्ते, और सूखे भी ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ 1 कप बनाने के लिए हम इसमें पानी डाल रहे हैं और 1.5 कप पानी डालेंगे। जब तक पानी गर्म हो रहा है फ्रेंड्स, तब तक हम ये मसालों को कूट लेते हैं किसी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने कूट लिया है। हम इसको डाल देते हैं इस तरीके से और ये पत्ते को तोड़ के डाल देते हैं और इसके हल्की आंच में पकाएंगे। 2 से 3 मिनट तक इसको पकने देते हैं। जब तक इसका पानी 1.5 कप से 1 कप हो जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे काढ़ा बन के रेडी हो चुका है। इसको छान लेते हैं, 1 कप में छान लेते हैं। ये देखिए, इसमें बहुत ही अच्छा कलर भी आ गया। तो फ्रेंड्स, ये रेडी हो चुका है और ये मसाले भी है। इसकी तुम चाय भी बना सकते हो मसाले वाली, इसको फेंके मत। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे काढ़ा बन गया है, इसको गर्मा गर्म ही पिए। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।